अरे दौड़ लगा उठा बैठ करो। चलिए तो चलिए। कैसा फील हो रहा है? वहीं रखिए। बढ़िया। वहीं रखिए। कैसा? बढ़िया। बढ़िया है। एकदम। क्या क्या प्रॉब्लम थी आपको? हमारे कमर में इस पग में ही दर्द बहुत था चलता चलेगी अच्छा। जरा ऐसा चले जैसे तुम हाँ। पैरालाइज हो गए हो। अब कैसा है? अब बढ़िया है एकदम। ऑपरेशन कराने की जरूरत है? नहीं। बगैर ऑपरेशन के ठीक है ना आप? एकदम। ऑपरेशन बोल दिया तुम्हारा? नहीं बोला। झुक कर दिखाइए। हाँ, आगे झुक कर आगे झुक के देखिए। कोई दिक्कत परेशानी आ रही है? कब से प्रॉब्लम थी ये आपको? ये हो गया 20 साल। कहाँ से थी? कहाँ से हैं आप? राजस्थान से। राजस्थान से। 20 साल हो गए। कितने टेंशन में यार? अब फ्री टेंशन है नहीं नहीं। पहले कितने टेंशन में थे? टेंशन थी। हाँ। ठीक। अब जवान होते जाओगे दोबारा से।